Yeah. MD. JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. तो आज हम अनबॉक्सिंग करके एक मैकेनिकल चाइनीज गेमिंग कीबोर्ड को, और इसकी जो प्राइस है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसके अंदर जो बिल्ड क्वालिटी मिल रही है और जो RGB इफेक्ट्स हैं और की साउंड है वो भी चेक करेंगे इसी वीडियो में। एक छोटा सा रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो अगर तो आप लोगों को पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं पहले बात कर लेता हूँ वायर की। तो वायर क्वालिटी नो डाउट काफ़ी अच्छी मिल रही है, ब्राइडेड केबल मिल रही है फिल्टर के साथ, और ये टाइप ए मिल जाता है। तो यहाँ पर रखते हैं इसको साइड पे, और जो डिज़ाइन वाइज है वो आप लोगों के सामने ही है। आप लोग देख सकते हैं इसकी साइड्स कुछ इस टाइप की मिल रही हैं, और यहाँ पर जो है ना डिज़ाइन फ्रंट का इस टाइप से मिल रहा है। बहुत ही नॉर्मल डिज़ाइन है और सिंपल डिज़ाइन मिल रहा है। और इसकी जो क्वालिटी है ठीक है, नॉर्मल क्वालिटी है, लेकिन यह है कि चलने वाली क्वालिटी है। तो यहाँ पर मैं इसको ऑन करता हूँ और फिर मैं आपको इसके जो कलर्स हैं वो चेक करते हैं। और तो मैंने इसको ऑन कर दिया और आप लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है ना जो ये कलर्स चेंज मिल रहे हैं, ये RGB कलर बिल्कुल भी नहीं है, वन कलर इसे कहते हैं। जो कि जैसे कि ये मैं भी F और ये दबाता हूँ। ओके, तो ये देखिए अभी जो ये रेड लाइन है ना, तो इसके अंदर सिर्फ रेड लाइन ही होगी और इसके अंदर चेंजिंग नहीं होगी। जैसे कि RGB के अंदर होता है ना, हर बटन में 3 4 5 कलर होते हैं, लेकिन इसके अंदर सिर्फ वन कलर ही मिलेगा। मतलब कि एक लाइन में रेड कलर है, एक लाइन में जो है ना ग्रीन कलर मिल रहा है, और एक लाइन में जो है ऑरेंज है, वाइट है, ब्लू कलर मिल जाता है। तो इसको कहते हैं वन कलर। और यहाँ पर मैं इसकी जो है ना की साउंड सुना देता हूँ कि इसकी जो की साउंड है ना वो मुझे काफ़ी पसंद आई है, तो आप लोग भी सुन लीजिएगा। तो की साउंड नो डाउट काफ़ी अच्छी मिल रही है। तो RGB तो नहीं है, वन कलर इसमें मिल जाता है। ओके दोस्तों, तो आप लोगों को कैसा लगा ये चाइनीज़ मैकेनिकल कीबोर्ड? सस्ता सा है, अच्छा सा है, और जो है ना जिसने सस्ते में मैकेनिकल कीबोर्ड की जो विश है वो पूरी करने, तो इसका यूज़ आप लोग कर सकते हैं। तो आप लोगों ने देख भी लिया है, ये है कि वन कलर मिल रहा है और क्वालिटी वाइज भी ठीक है, अच्छी मिल रही है। और इसका जो है ना आप यूज़ कर सकते हैं नॉर्मली अगर यूज़ करना है। तो आप लोग देख सकते हो इसकी जो प्राइस है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।